ठीक चले हाँ। तेरे बढ़िया भाई बढ़िया बढ़िया शेर हो रहे हर कुछ लेना ना बस बात से एक दिन भी किया ऐसी छोटी गाड़ी पिकअप निकालने का नहीं निकला ये ऐसे है ना भाई मतलब ऐसे बाद में लोड गया है उसकी जुगाड़ नहीं होता इनका। हाँ ये वन मानी से छोटी गाड़ी का नहीं होता है यूं सो नहीं वाला पीछे नहीं आ रहा हो गया तो वो मिट्टी की दब गया होगा वो चुपचाप वहाँ थोड़ा लग गया होना गाड़ियों ने चुम तो नहीं